अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं काशी ऑटो वर्क्स। दोस्तों, काशी ऑटो वर्क्स पर आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है कि आपका मोटरसाइकिल अगर पुराना मॉडल हो गया है तो मोटरसाइकिल के इंजन से आवाज़ें आते हैं। जैसा कि पुराने मॉडल की जो वैगनें होती थी, चढ़ाई के साथ लगी हुई होती थी तो आवाज़ करती थी, या पुराने रक्शे CNG रक्शे या चिंची रक्शे आवाज़ करते थे इंजन से। तो दोस्तों, वो आवाज़ किस वजह से होती है या किस चीज़ की आवाज़ होती है, उसी आवाज़ के बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को आखिर तक देखिएगा, वीडियो को स्किप ना करिएगा ताकि आपको समझ आ सके कि कोई पॉइंट आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों, मोटरसाइकिल को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके चेक करेंगे, आवाज़ आपको चेक कराएंगे कि कौन सी आवाज़ है, और आपको वो चीज़ें भी बताएंगे जो चीज़ें आवाज़ करती हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। तो दोस्तों, सबसे पहले मोटरसाइकिल को स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करके मोटरसाइकिल को गियर में डालेंगे। गियर में डालकर आपको वो आवाज़ चेक कराएंगे। ठीक है, और तब तक मैं खामोश रहूँगा। तो आई होप कि दोस्तों आपको आवाज़ की समझ आ गई होगी। तो दोस्तों, अब हम आपको वो चीज़ें बताएंगे जो चीज़ें इंजन में ख़राब हो जाती हैं, तो पुरानी बेडफोर्ड की या पुरानी वैगन की तरह या पुराने रक्शे की तरह आवाज़ करने लग पड़ती है। तो चलिए दोस्तों, आपको वो चीज़ें बताते हैं। तो दोस्तों देखें जी, ये मेरे सामने पड़े गियर गरारी गुच्छा, और गियर गरारी गुच्छा भी कहते हैं और गियर ट्रांसमिशन भी कहते हैं। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों, उसके बाद ये मेरे पास पड़ी है ये क्लच बॉक्स की जो साथ फ्री गरारी लगी होती है, ये वो गरारी है। इसको एक ये आ गई है। तो दोस्तों, ये दोनों चीज़ें आपको बताने का ये मकसद है कि ये दोनों चीज़ें अगर ख़राब हो तो आवाज़ करती है। इनमें से क्या किस चीज़ का फॉल्ट हो तो आवाज़ करती है, ये चीज़ें हम आपको बताएंगे। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, वीडियो के साथ जुड़े रहिए ताकि आपको समझ आ सके कि आपका मोटरसाइकिल जो पुरानी वैगन और पुराने रक्शे की तरह क्यों आवाज़ करता है। तो दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बताएंगे गियर गरारी का। ये जो बड़ी गरारी है इसको फ्री गरारी कहते हैं। तो दोस्तों, इस गरारी के अंदर रबड़े होती हैं, 1 2 3 4 5 6 रबड़े होती हैं। ठीक है, ये इनके अंदर जो रबड़े होती हैं उनको कहते हैं कुशन रबड़। ठीक है, कुशन रबड़ अगर इसमें चाल आ जाए, रबड़ें इसमें हार्ड हो जाती हैं तो ख़राब हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती है, जिस वजह से गरारी में चाल आ जाती है तो ये आवाज़ करती है। ठीक है। तो दोस्तों, उसके बाद ये गरारी अगर आप इसकी कुशन रबड़ें चेंज करेंगे तो आवाज़ बंद हो जाएगी। अगर दोस्तों फिर भी आवाज़ बंद ना हो तो फिर इस गरारी के ये गरारी ठीक होगी। ठीक है, फिर इस गरारी का मसला नहीं होता है, फिर इन गरारियों का मसला होता है। ये जो गरारियाँ होती हैं, इन गरारियों के जो दांत होते हैं ये वाले, ये आपको नज़र आ रहे होंगे, ये दांत। तो दोस्तों, ये जो गरारियाँ हैं, इन गरारियों में आवाज़ आती है। जिन गरारियों से जब निशान पड़ जाएं या गरारी के जो दांत होते हैं ये कमज़ोर हो जाएं तो ये तब आवाज़ करता है। अब इन गरारियों को आपस में जोड़ के चेक कराएंगे आपको। ये देखें दोस्तों, ये जो गरारी है ना, ये वाली, ये आपस में अगर जोड़ेंगे आप तो इनमें ये प्ले आ जाएगी। ठीक है, जब ये प्ले आएगी इनमें तो ये आवाज़ करना शुरू हो जाएंगी। तो आई होप कि दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो का पता चल गया होगा कि जब मोटरसाइकिल की पुराना हो जाए तो इंजन में से आवाज़ आती है, पुराने रक्शे की तरह या पुरानी बेडफोर्ड की तरह आवाज़ करती है। जब आप जा रहे हो लंबे सफ़र पर, जब चढ़ाई उतराई आए तो ये ज़्यादा आवाज़ करती है। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक लाजमी किया करें और वीडियो को शेयर भी लाजमी किया करें। तो दोस्तों, आपसे एक और बात कहता चलूँ, आपको अगर आपके जहन में अगर कोई वीडियो हो जो हमने ना बनाई हो, जो आपके जहन में हो कि ये वाली वीडियो बनाएं, तो आप कमेंट में बता सकते हैं कि हम कौन सी वीडियो बनाएं। तो उम्मीद है दोस्तों आपको आज की हमारी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ वाले लगे हुए बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि नई आने वाली वीडियो आपको वक्त पर मिलती रहे। तो दोस्तों, हाज़िर होते हैं फिर एक किसी और नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।